तो गैज फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। ये है मेरे पास, देखिए रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 सीसी BS6 मॉडल का जे सीरीज मॉडल का इंजन है। और इस बाइक का सबसे पहले तो बात कर ले, बाइक हमारे पास धक्का मार के करंट लाया और बाइक जो है स्टार्ट नहीं हो रहा था। हमने इस बाइक का करंट वरेंट यहाँ से चेकअप किया तो बाइक में करंट जो है यहाँ पे परफेक्ट आ रहा था। अब उसके बाद बात कर ले, बाइक को कंप्रेसर का प्रॉब्लम था। मुझे लग रहा है कि बाइक में इंजन ऑयल भी नहीं है, कंप्रेसर का प्रॉब्लम था। तो अगर कोई भी बाइक में अगर कंप्रेसर का इशू आता है तो सबसे पहले बाइक को क्या कहते हैं, प्लग को एक बार ओपन करके इसके अंदर थोड़ा नया वाला इंजन ऑयल डाल के हमने एक दो बार सेल्फ दबाया और प्लग टेंट कर दिया तो बाइक यहाँ पे स्टार्ट तो हुआ, बाइक प्रेस ही बाइक स्टार्ट हुआ। अब देखिए यहाँ पे बाइक को स्टार्ट कर रहे हैं और इंजन से किस तरह से चिक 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 का काफी नॉइज आ रहा है। देखिए देखिए देख लिया आप बाइक में इंजन से किस तरह से चिक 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 टिक टिक का इंजन से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। अब आप लोग एक बार कमेंट करके बतलाना इंजन से किस चीज का साउंड आ रहा है। लेकिन बाइक बिना इंजन ऑयल का चला हुआ है। इंजन ऑयल हमने बाहर निकाले 300 ml सिर्फ और सिर्फ बाइक से इंजन ऑयल अभी बाहर निकला है। मुझे लग रहा है कि बाइक का रिंग पिस्टन थोड़ा बहुत घिस गया होगा, टाइपर भी ढीला हो गया जिसकी वजह से टाइपर से साउंड आ रहा है, रिंग पिस्टन से साउंड आ रहा है। तो अभी सबसे पहले बाइक में हम इंजन ऑयल डालेंगे, उसके साथ साथ बाइक का हम एक बार टाइपट कवर को ओपन करके टाइपट का क्लियरेंस चेकअप करके टाइपट कितना ज्यादा प्ले है। टाइपट सेटिंग करने से काम नहीं बना, साउंड नहीं रिमूव हुआ तो फिर बाइक का हेड और ब्लॉक को करना पड़ेगा ओपन। चलिए पहले हम फटाफट से बाइक को फ्यूल टैंक को ओपन करते, टाइपट कवर को ओपन करते और एक बार टाइपट सेटिंग करके देखते हैं। देखिए बाइक का हम यहाँ पे टाइपट कवर को ओपन किए हैं, स्पार्क प्लग ओपन किए और बाइक से तो 250 ml इंजन ऑयल भाई बाहर निकला। बिल्कुल देख रहे पतीला बिल्कुल ड्राई है। उसके साथ साथ बाइक का हमने टाइमिंग यहाँ पे सेटिंग किया और कंपनी का इतना लापरवाही है इस बाइक में कि आप लोगों को क्या ही बताएं। जैसे दूसरे बाइक में देखते हैं ना कि मैग्नेट के ऊपर यहाँ पे एक दो हॉल दिया रहता है, एक यहाँ पे मेन हॉल दे दिया है जो कि आप मैग्नेट को यहाँ से मूव कर सकते, लेकिन यहाँ पे कहीं भी एक भी कट नहीं दिया जिससे बाइक का हम टाइमिंग को सेटिंग करके टाइपट को परफेक्ट सेटिंग कर पाए। इसके लिए हमने मैग्नेट कवर को यहाँ पे ओपन किया। बाइक में एक बूंद भी इंजन ऑयल नहीं था और बिना इंजन ऑयल का बाइक चलने की वजह से बाइक में टाइमिंग चेन भी काफी ज्यादा ढीला आ गया है। और आप लोगों को बतलाए थे कि बाइक फर्स्ट टाइम ही 3000 किलोमीटर पे बाइक से जो है ना धुआं मारा था, जो क्लाइंट का कहना है। तो एक बार बाइक का ब्लॉक किट असेंबल जो वारंटी में था इंजन, तो कंपनी में इसका ब्लॉक असेंबल रिप्लेस करवाया था, बट दोबारा फिर से इंजन ऑयल सट गया। यहाँ पे देख रहे इतना ही इंजन ऑयल बाहर निकला है, जबकि इस बाइक में 1 लीटर 750 ml इंजन ऑयल आता है, यानी कि 1 लीटर 750 ml इस बाइक के अंदर इंजन ऑयल आता है। इंजन ऑयल का बाइक चलने की वजह से टाइमिंग चेन काफी ढीला आ गया और इंजन से टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा था। वो साउंड आ रहा था बाइक में, पिस्टन से साउंड आ रहा है कट कट का, क्योंकि बाइक में इंजन ऑयल नहीं है। उसके साथ साथ काफी आप वीडियो में देखे होइएगा कि टाइमिंग बोलता है इस बीच पोजीशन में सेटिंग करने के लिए। ये जो टाइमिंग स्पॉकेट है ना, बीच में सेटिंग की जाए साइड में सेटिंग की जाए उससे कोई डिफरेंट, बट बीच में सेटिंग की जाए कभी कभी ऐसा भी होता है ये मूव करके आगे पीछे हो जाएगा। 300 बोल्ट है इसमें, लेकिन तीनों बोल्ट टेंट रहेगा तो भी आगे पीछे हो जाएगा। लेकिन आप एक तरफ एक साइड सेटिंग कीजिएगा इस तरह से तो टाइमिंग आपका कभी आउट नहीं होगा। इसके लिए यहाँ पे टाइमिंग सेटिंग करने के लिए देखिए यहाँ पे एक ऊपर में बिल्कुल छोटा सा पिंच दिया है जो कि आप यहाँ पे डीपली देखिए। एक यहाँ पे एरो का निशान है, इस एरो का रखना है इस कट के पोजीशन में। उसके साथ साथ अब आप सोच रहे हैं कि पिस्टन को टॉप में कैसे करें, तो पिस्टन टॉप में करने के लिए भाई करना पड़ेगा देसी जुगाड़ का उपाय। बाइक है हैवी बुलेट, आपने नाम सुना ही होगा, लेकिन कहीं भी टाइमिंग सेटिंग करने के लिए इसमें ऊपर से कोई भी ऐसा जुगाड़ नहीं दिया है कंपनी। आप क्लच साइड देख लीजिए, यहाँ पे भी कहीं पे कट फुट नहीं दिया जिससे हम बाइक का टाइमिंग टाइप पिस्टन जो है टॉप में कर सके। और मैग्नेट साइड में भी देख लेते कहीं भी हॉल नहीं दिया था जिससे हम पिस्टन टॉप कर सके। तो पिस्टन टॉप में करने के लिए हमने क्या किया, बाइक का यहाँ पे प्लग को ओपन किया। प्लग को ओपन करके आप यहाँ पे टॉर्च जला करके देखिएगा ना, या कोई चीज आप लाइट डालिएगा पिस्टन के अंदर और इस तरफ से आप यहाँ पे हाथ रख करके इससे मैग्नेट को इस तरफ से मूव कीजिए। इस तरफ से मैग्नेट को आपको मूव करना पड़ेगा, या फिर आपको मैग्नेट कवर नहीं ओपन कर रहे हैं 17 mm का गोटी रिंच लेकर के इस बोल्ट को आप आसानी से मूव कर सकते हैं गोटी हैंडल लेकर के। और इस तरफ से आपको प्लग में देखना पड़ेगा कि पिस्टन किस तरह से टॉप में है। शायद आपको कैमरा में नहीं दिख रहा है बट मुझे दिखाई दे रहा है कि यहाँ से लाइट जला करके हम देख रहे हैं। तो इस तरह से हम लाइट जला करके आगे पीछे कर रहे हैं तो अभी जो है पिस्टन
हमारा पिस्टन जो अभी टॉप में है, पिस्टन को हम यहाँ से लाइट जला करके चेकअप कर ले तो पिस्टन ऊपर है, पिस्टन हमारा टॉप में। जब भी आप बाइक का टाइपर सेट करते हैं, टाइमिंग सेट करते हैं, पिस्टन टॉप करके सेटिंग कीजिए। पिस्टन को हम यहाँ से टॉप में कर लिए हैं। उसके साथ साथ पिस्टन टॉप में किए तो यहाँ पर देखिए ये पॉइंट जो है ना, यहाँ पे देखिए ये पॉइंट आ गया इस कॉर्नर पे। पिस्टन को टॉप में किया तो ये पॉइंट आ गया कट वाला इस कॉर्नर पे, यानी कि बाइक का टाइमिंग परफेक्ट सेटिंग है। टाइमिंग के लेकर कोई भी इशू नहीं है। और टाइमिंग जो सेट किया है तो स्पॉकेट को आप आगे पीछे कर दिया तो इससे कोई दिक्कत नहीं। बट पिस्टन टॉप में है और केम टॉप में है तो आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं। या आप चाहे तो इस नट को बीच, स्पॉकेट को बीच में भी टाइट कर सकते हैं या फिर आप साइड में भी टाइट कर सकते हैं। बट मैकेनिक भाई इसको ओपन किया तो साइड में ही टाइट किया। साइड में टाइट करने से काफी बेटर रहेगा क्योंकि ये आगे पीछे मूव नहीं करेगा। नहीं तो आगे पीछे अगर मूव करेगा तो फिर ये टाइमिंग आउट हो सकता है। उसके साथ साथ टाइपर को चेकअप कीजिए। देखिए टाइपर में भी परफेक्ट गैप है। टाइपर इसका टाइट बिल्कुल नहीं है। ये नहीं कि टाइपर इसका टाइट है तो टाइपर वाइपर के लेकर कुछ भी ऐसा साउंड नहीं था इंजन के अंदर। जो टिक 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 घरघराहट का काफी साउंड है वो टाइपर का बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि टाइपर अगर ढीला रहता है, देखिए टाइपर बिल्कुल भी ढीला नहीं। हमने टाइपर फिलर गेज से हमने टाइपर को परफेक्ट चेकअप किया तो टाइपर में बिल्कुल भी साउंड नहीं है। देखिए इनलेट टाइपिट में आपको 0.08 mm गैप होना चाहिए और एग्जॉस्ट टाइपिट में 0.18 mm भी दे सकते हैं, 0.15 mm भी दे सकते हैं। बट अगर इससे ज्यादा गैप दीजिएगा तो इंजन से किटकिट का नॉइज आने लगेगा। तो कंपनी रिकमेंड है कि 0.08 mm इनलेट टाइपिट में गैप होना चाहिए। एग्जॉस्ट में 0.18 mm दे सकते हैं, 15 दे सकते हैं, बट इससे कम नहीं होना चाहिए। इससे कम कीजिएगा फिर बाइक जो हीटिंग होगा तो फिर इंजन में काफी प्रॉब्लम आ जाएगा। उसके बाद हम बात कर ले तो काफी आप वीडियो में देख लीजिएगा, पीडीएफ में देख लीजिएगा, जो टाइमिंग स्पॉकेट है इसको बीच में बोलता है बोल्ट को टाइट करने के लिए। बोल्ट यहाँ भी टाइट है तो कोई दिक्कत नहीं। टाइमिंग स्पॉकेट जो है ना ये आगे पीछे आप कर सकते हैं, बट पिस्टन टॉप में होना चाहिए और केम को आप यहाँ से लॉक कर सकते हैं। एक हॉल दिया है, देख रहे हैं, इस हॉल में आप एक इसका टूल्स आते हैं, टूल्स डालकर केम को लॉक कर सकते हैं। या नहीं तो आप एरो वाला निशान इस पोजीशन में रख के भी आप टाइमिंग सेटिंग कर सकते हैं। केम जो है ना इस पोजीशन में होना चाहिए और पिस्टन टॉप में है तो आप टाइमिंग स्पॉकेट को किधर भी सेटिंग कर सकते हैं। बट इसी पोजीशन में टाइमिंग को सेट किया होगा कोई मैकेनिक भाई ने। अभी टाइमिंग इसका चेकअप किया तो टाइमिंग परफेक्ट है। हम बाइक में 1 लीटर 750 ml इंजन ऑयल डालते हैं, इंजन ऑयल का फिल्टर रिप्लेस करते हैं। उसके बाद बाइक को स्टार्ट करके देखते हैं इसका साउंड में क्या डिफरेंट आ रहा है। ये बाइक में हम सभी काम कंप्लीट हो गया। आप देख रहे टाइमिंग वाइमिंग सब सही था, टाइपर परफेक्ट सेटिंग था। अभी बाइक में हमने इंजन ऑयल डाल दिया, प्लग टाइट कर दिया। अब चलिए हम आपको बाइक को स्टार्ट करके दिखला रहे हैं कि बिना इंजन ऑयल का बाइक चलने की वजह से इंजन का ये हालात हो गया और बाइक जो है धुआं भी देता होगा। देखिए बाइक तो स्टार्ट हो गया एक सेल्फ में, लेकिन इंजन को देखिए यहाँ पे टिक टिक का साउंड अभी भी थोड़ा थोड़ा आ रहा है। लेकिन पहले क्या था काफी ज्यादा साउंड आ रहा था। अब देखिए इंजन से टिक टिक का नॉइज जो है बिल्कुल कम आ रहा है और बाइक एक सेल्फ में स्टार्ट हो रहा है और आहिस्ते आहिस्ते साउंड रिमूव हो रहा है। क्योंकि पहले क्या था कि बाइक में इंजन ऑयल एक बूंद भी नहीं था, जिसके वजह से इंजन से काफी तक टिक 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 का नॉइज है। क्योंकि इंजन सूखा चल रहा था। संजोग बस मनाइए कि इंजन सीज नहीं, वैसे पिस्टन इसका घिस गया होगा क्योंकि पिस्टन से अभी भी थोड़ा थोड़ा किट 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 का साउंड आ रहा है क्योंकि पिस्टन इसका डैमेज हो चुका है। उसके साथ साथ बाइक जो है व्हाइट स्मोक भी यहाँ से कर रहा है, साइलेंसर से धुआं भी आ रहा है क्योंकि बाइक का करवाना पड़ेगा इंजन का काम। और इंजन का काम करने के लिए बाइक का ब्लॉक असेंबल होगा रिप्लेस। अभी थोड़ा आपको हम साउंड सुना रहे, देखिए कि पहले के साउंड में अभी के साउंड में डिफरेंट तो काफी ज्यादा है। पहले जो किट किट का साउंड आता वो लग रहा था टाइपिट का साउंड है, लेकिन टाइपिट से हमने चेकअप किया तो टाइपिट से कुछ भी साउंड नहीं था, नहीं टाइमिंग आउट था, इधर कोई भी प्रॉब्लम था। मेन बाइक में इंजन ऑयल नहीं होने की वजह से इंजन का ये हालात हो गया था। जैसे लग रहा था कि इंजन के अंदर कोई चीज टकरा रहा है। बट हमने सोचा कि भाई बिना इंजन ऑयल का बाइक चला के एक बार टाइपर चेक कर लेते हैं, केम उम घिसा होगा तो टाइपर से साउंड आ गया होगा, टाइपर ढीला होगा। बट ऐसा कुछ सिचुएशन था नहीं। माइंड जो बाइक में प्रॉब्लम था बिना इंजन ऑयल की चलने की वजह से बाइक का ये हालात हो गया था। अब देखिए बाइक प्रॉपर स्टार्ट है, रेस भी ले रहा है, लेकिन अभी भी पिस्टन से थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है। और मेन बाइक धुआं देने का रीजन है कि बाइक का एग्जॉस्ट साइलेंसर चेंज कर दे इसमें। और अभी देखिए बाइक चला है 21,026 किलोमीटर और 21,026 किलोमीटर पे अब जो काम होगा इंजन को दोबारा काम होगा। एक बार 3-4 हजार किलोमीटर पे काम करवाया था इंजन का, उस टाइम भी ब्लॉक चेंज हुआ था। अभी देखिए 20,000 जाते जाते दोबारा फिर से धुआं मार गया बाइक। अब दोबारा इसमें होगा ब्लॉक असेंबल चेंज और ये प्रॉब्लम बाइक में आया है बार बार एग्जॉस्ट साइलेंसर चेंज करने की वजह से और टाइम पे बाइक को सर्विस नहीं करवाने की वजह से। तो फ्रेंड्स आप देख ले कि बाइक के इंजन में किस तरह से साउंड आ रहा था, कैसा प्रॉब्लम आ गया था। इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा क्योंकि बाइक में इंजन ऑयल था ही नहीं। आप इतना हैवी सीसी का गाड़ी रखिएगा, उसको टाइम पे मेंटेनेंस नहीं किया, सर्विस नहीं करवाइएगा
फिर आप लोगों के साथ भी यही हालात होगा। और काफी कस्टमर बोलते हैं कि हम इंजन ऑयल को 5000 किलोमीटर चलाते। भाई ऐसा नहीं कीजिए, कम से कम आप 2500-3000 पे इंजन ऑयल रिप्लेस कर दीजिए, चाहे आपके पास कोई भी बाइक है। तो 5000-10,000 किलोमीटर चलाने के चक्कर में जाइएगा तो फिर आपको इंजन से धोना पड़ेगा हाथ, बाइक से हाथ धोना पड़ेगा, और एक बार आपको लगेगा मोटा रकम। जैसे अभी इस बाइक का हुआ है कि 4000 पे एक बार ब्लॉक असेंबल रिप्लेस करवाया, तो वो भी सर्विस सेंटर में। दोबारा बिना सलेंसर का बाइक को ड्राइव करने की बजाय साउंड जो है भटभटाने के चक्कर में कस्टमर कुछ भी कर देता है बाइक के साथ, प्रभाव पड़ता है बाद में। कुछ ऐसा ही हुआ, एक बार 4000 पे ब्लॉक असेंबल चेंज हुआ, अभी दोबारा फिर से बाइक देने लगा धुआं, जो कि आप लाइव प्रूफ देखा, एक बूंद भी इंजन के अंदर इंजन ऑयल था नहीं, जिसके बस इंजन से साउंड आया था। हमने टैपर्ड वैपर्ड टाइमिंग सब चेकअप किया, परफेक्ट सब कुछ सही निकला। तो हमने इस बाइक में नया इंजन ऑयल डाल दिया, बाइक को स्टार्ट किए, कुछ देर के बाद साउंड तो रिमूव हो गया, लेकिन एक प्रॉब्लम आ गया, वो बाइक में आ गया धुआं देने वाला प्रॉब्लम। अब वो क्लाइंट के ऊपर डिपेंड करता है कि बाइक का इंजन का काम करवाए चाहे नहीं करवाए। अब बजट तो लगेगा भाई ज्यादा, ब्लॉक असेंबल रिप्लेस होगा, हेड का काम होगा, केम उम थोड़ा बहुत कटा होगा, टाइमिंग चेन रिप्लेस होगा, टेंशनर रिप्लेस होगा, इन सभी पार्ट में समथिंग 8 से 10,000 रुपए का बजट जाएगा। क्लच असेंबल रिप्लेस होगा, क्योंकि बिना इंजन ऑयल का चला है तो क्लच हब क्लच सेंटर घिस गया होगा इस बाइक का, ये तो 100%, क्योंकि क्लच बाइक का काफी ज्यादा हार्ड हो गया है और बाइक पिकअप भी नहीं रहती। क्लच असेंबल रिप्लेस कर 8 से 10,000 का इस बाइक में बजट जाएगा। और होगा तो क्रैंक अगर डैमेज होगा तो इससे ज्यादा ही बजट जाएगा, वो तो पता चलेगा ब्लॉक असेंबल ओपन करने के बाद। ये कनेक्टिंग ढक है या कनेक्टिंग में साउंड है, वैसे नॉर्मल अभी तो पिस्टन से साउंड आ रहा है तो वैसे एग्जैक्ट पता नहीं चल पाता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा क्रैंक से साउंड आ रहा है। बिना इंजन ऑयल का चलने की वजह से पाट होगा, इंजन का घिस गया होगा, ये तो 100% बात है। चलते चलते बाइक बंद हुआ था और साउंड भी आप लोग देखे थे किस तरह से टिक टिक का साउंड आ रहा था, बट इंजन ऑयल डाल के बाइक को स्टार्ट किया तो साउंड रिमूव हो गया। अब आप लोग क्या कहना चाहते हैं, एक बार आप हमें कमेंट करके बताइएगा। कभी आप लोग सलेंसर चेंज करके न्यू मॉडल बुलेट बाइक को ड्राइव कर रहे हैं तो बिल्कुल ड्राइव नहीं कीजिए, नहीं तो इंजन पे काफी प्रभाव पड़ेगा, जिससे आप लोग को इंजन से हाथ धोना पड़ेगा और बार बार मैकेनिक का चक्कर लगाना पड़ेगा। अगर आप लोग कोई भी कंपनी का बाइक है, हीरो, टीवीएस, यामाहा, बजाज, बुलेट कोई भी बाइक है, तो आप टाइम पे बाइक को सर्विस करवाइए। सर्विस नहीं करवा पाते तो एयर फिल्टर, इंजन ऑयल और इंजन ऑयल का फिल्टर जरूर से आप रिप्लेस करवाइए। इससे आपका बाइक का इंजन का साउंड जल्दी खराब नहीं होगा और लॉन्ग समय तक आपका इंजन चलेगा। नहीं तो 20,000 18,000 जाते जाते इंजन आपका साथ छोड़ देगा, बाइक आपका साथ छोड़ देगा, फिर आपको मैकेनिक का चक्कर लगाना पड़ेगा, जिसमें आपको लगेगा मोटा रकम। अब आप लोग कमेंट करके बताएं कि आप लोग कितना किलोमीटर पे बाइक का इंजन ऑयल चेंज करते हैं एंड आप बाइक का सर्विस करवाते हैं।